आज इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि थायराइड कैंसर में जो पेशेंट्स का थायराइड सर्जरी होता है, क्या वो सर्जरी होने के बाद उनका आवाज बदल जाता है या नहीं। हर पेशेंट्स में आवाज नहीं बदलता है। उन्हीं पेशेंट में आवाज बदलता है जिनका थायराइड कैंसर नस के अंदर चले गया हो या स्वर पेटी के अंदर घुस गया हो। उन पेशेंट्स में हमें स्वर पेटी को सप्लाई करने वाले नस को कट करना पड़ता है। हर पेशेंट का आवाज जो है वो 100% बचता है और उनका जो ओवरऑल आउटकम है वो काफी अच्छा है।